दोस्तों इस वीडियो में बात किया जाएगा एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल 2024 के टाइपिंग टेस्ट के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं सीएचएसएल का टीयर 2 टाइपिंग पेपर और टाइपिंग टेस्ट 18 नवंबर को है और सीजीएल मेंस की डेट अभी नहीं आई है। तो हम इस वीडियो में बात करेंगे एसएससी के ही सीएचएसएल और सीजीएल टाइपिंग टेस्ट कैसे होता है, कैसा इंटरफेस होता है और क्या क्या गलती नहीं करना चाहिए एग्ज़ाम लैब में। और अभी सीजीएल के लिए टाइपिंग कैसे सीख सकते हैं अगर नहीं हमारी स्पीड बन रही है। सीएचएसएल के लिए अब तो बहुत ज़्यादा दिन नहीं रह गए हैं, जो सीखने वाले रहेंगे वो तो सीख लिए होंगे, लेकिन फिर भी कुछ इस वीडियो में बताऊंगा, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए एक गूगल पे आप जाएंगे, आप सर्च करेंगे ना एसएससी सीएचएसएल टाइपिंग, तो इस तरह इंटरफेस आएगा, पैराग्राफ इसी तरह आएगा जो कि एग्ज़ाम होगा। सबसे पहले देखिए एग्ज़ाम में बताता हूँ। देखिए सीएचएसएल में 10 मिनट की टाइपिंग होती है और सीजीएल में 15 मिनट की टाइपिंग। जब आपका पेपर हो जाएगा तो पेपर के 2-3 मिनट बाद आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा। पैराग्राफ इसी तरह रहेगा, देख रहे हैं पैराग्राफ आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर। पैराग्राफ इसी तरह रहेगा, 300 वर्ड से लेकर 250 वर्ड के बीच पैराग्राफ बना रहेगा। आप समझ सकते हैं कि 300 वर्ड और 250 वर्ड कितना पेज का होता है। कम से कम एक पेज लिखा रहेगा उतना 250 शब्दों और 250 शब्द 300 शब्द के बीच आसपास वो पैराग्राफ रहेगा। तो आपसे कहा जाएगा कि आपके कंप्यूटर में रहेगा, फिर उसके बाद कहा जाएगा कि आप पहले चेक कर लो कि आपका कंप्यूटर पे मतलब कीबोर्ड सही है ना, माउस सही है ना। तो पहले टाइपिंग से पहले आपको चेक करने के लिए, अगर इसमें सीएचएसएल में 3 मिनट के लिए चेक करने के लिए दिया जाता है और सीजीएल में 5 मिनट के लिए, कि आप चेक कर सकते हैं कि नहीं आपका कीबोर्ड में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना। अगर प्रॉब्लम रहेगी तो आप वहाँ पे सेंटर मतलब लैब में आप कह सकते हैं कि हाँ मेरा कीबोर्ड का इंटर की नहीं काम कर रहा है, तो वो लोग कीबोर्ड सही करेंगे या तो दूसरा कीबोर्ड देंगे। ये चीज़ें होती हैं। उसके बाद आपका पेपर मेंस का पेपर हो जाएगा, फिर उसके बाद कुछ मिनट बाद यही चीज़ होगा। फिर उसके बाद आपको टाइपिंग के लिए रेडी किया जाएगा, सब कुछ सही करके। फिर उसके बाद आपका 10 मिनट का डायरेक्ट टाइपिंग ले लिया जाएगा। अब देखिए दोस्तों, टाइपिंग का इंटरफेस के बारे में बता दे रहा हूँ, फिर बताऊँगा कैसे। देखिए टाइपिंग का इंटरफेस इसी तरह रहेगा। वहाँ पर टाइपिंग जब आप करेंगे ना तो आपके सामने कीबोर्ड भी एक्टिव रहेगा और माउस भी एक्टिव रहेगा। कीबोर्ड माउस जो है ना, माउस का स्क्रॉल बार, जिससे मान लीजिए कंप्यूटर का मॉनिटर है, तो यहाँ पे स्क्रॉल बार से इस तरह नीचे करेंगे नहीं होगा ये। यहाँ पे तीर को लाकर यहाँ एक लाइन की तरह बना रहेगा, उसको करेंगे तब पैराग्राफ ऊपर नीचे होगा। ये नहीं कि स्क्रॉल बार से घुमाए तो ये हो जाएगा, नहीं, यहाँ पे एक लाइन की तरह बना रहेगा, उसको ला के जब तीर को ऊपर नीचे करेंगे तब ये चीज़ें पैराग्राफ नीचे ऊपर होगा। जैसे यहाँ से हनी बीन आर, तो यहाँ पे मैं स्टार्टिंग करूँगा, स्टार्टिंग टाइपिंग। इसी तरह कंप्यूटर में भी रहेगा, वहाँ पर भी आप इसी तरह कर्सर को लाकर यहाँ से लिखना शुरू कर देंगे। अब मान लीजिए जब आप यहाँ पर एक बार इतना लिख लें, फिर आपको ये नीचे लिखना, तो यहाँ से माउस को पकड़ कर यहाँ पे लाएंगे, इसको नीचे कर देंगे, फिर लिखना शुरू। अगर मान लीजिए मैं कुछ गलत कर दिया, गलत करने से आप कर्सर अपना ला कर उस चीज़ को यहाँ रख के आप वहाँ से अपना सही कर सकते हैं। उसका नहीं, एसएससी में यही तो फ़ायदा होता है टाइपिंग में, अगर आप गलत लिख दिए तो उसको सही भी कर सकते हो। उसका रॉन्ग नहीं कटाया जाता, मतलब नहीं दिया जाता है उस पर कोई कि आप सही कर दिए तो आपको कुछ कट जाएगा, नंबर कटेगा, नहीं, गलती में नहीं काउंट होगा वो। अब चलिए समझते हैं। देखिए CW मतलब करेक्ट करेक्ट वर्ड और रॉन्ग वर्ड और टोटल वर्ड और टोटल स्पीड पर मिनट। एक्यूरेसी देखिए 90-95 रहेगी तभी सही रहेगा सीएचएसएल में। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अब आप जानते होंगे कि किस पोस्ट के लिए कितना रिक्वायरमेंट है। अब समझते हैं की स्टोक क्या होता है। देखिए जनरली क्या होता है कि की स्टोक जो होता है 1750 तक अगर आप कर लेते हो तो आपको LDC GS से ये सब पोस्ट के लिए मिल सकता है। की स्टोक का मतलब ही होता है ना दोस्तों, जैसे मान लीजिए मुझे सूरज लिखना है तो सूरज में 5 वर्ड हैं, 5 लेटर हैं, SURAJ। तो मैं कीबोर्ड से जब 5 बार टिक टिक कर दूंगा ना तो वही स्टोक हो जाता है। एक बार टिक करूंगा तो उसको स्टोक, एक स्टोक कर देगा। इसी तरह 1750 इस स्टोक जब तक सही सही नहीं लिखा जाएगा, जैसे सूरज में लिख दिया तो सूरज में 5 स्टोक सही सही लिखना चाहिए, जैसे SURAJ, तब जाकर 5 स्टोक सही बनाएगा। या नहीं कि SPAJ कुल लिख दिया तो नहीं बनाएगा। यहाँ पर लिखा है एटलीस्ट 1750 कीवर्ड्स करेक्टली डाटा फॉर डाटा एंट्री के लिए
डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए 2625 की स्टोक रहना चाहिए सही। की स्टोक का मतलब यही होता है। स्पीड आपका ये सब कोई दिक्कत नहीं जानने की, अगर आपके नहीं भी जाने में कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है सर, ये वाला है। और टाइपिंग टेस्ट में क्या नहीं करें, अभी आपका कि मतलब उसमें वाला दिखाऊंगा, अभी मैं किया था कल की टाइपिंग, तो उसका भी दिखाऊंगा, वीडियो में बने रहेगा। ठीक है, ये चीज़ हो गया की स्टोक्स। और ये स्पीड देखिए दोस्तों, वहाँ पर इतना ज़्यादा आवाज़ आएगी ना एग्जाम हॉल में कि आप घबरा जाएंगे। तो घबराने वाली बात नहीं रहेगी, आप बस धैर्य बनाए रखिएगा, सब कुछ सही रहेगा। वहाँ पर प्रेशर को झेलना बहुत मुश्किल हो जाता है यार, जब एग्जाम लैब में जब आप आवाज़ सुनेंगे आप घबरा जाएंगे कि यार इतना मैं बहुत पीछे हूँ, ये हूँ, कुछ नहीं, आराम से बस करिएगा। इसी तरह पैराग्राफ रहेगा, यहाँ से देखिए यहाँ पर कर्सर है ना, टाइप करेंगे टाइपिंग होना शुरू हो जाएगा अपने माउस से। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ होगा। इसी तरह रहेगा, 10 मिनट में आप जितना जल्दी जल्दी टाइप कर लें, बस वो चीज़ सही सही टाइप करिए कि ये रहेगा। थोड़ा स्पीड शुरुआत में बनाने में चक्कर कीजिए। इस शुरुआत में अगर जब 5-6 लाइन आप बढ़िया से लिख लेंगे ना, तो आपको विश्वास होने लगा कि आप लिख सकता हूँ, फिर आपकी स्पीड अपने आप बढ़ने लगेगी, ये चीज़ें। और देखिए उसके बाद बैठने से पहले बार बार अपने उसमें कीबोर्ड पर मत कुछ टाइप करिएगा जो 3 मिनट के लिए समय मिलेगा, क्योंकि बस ये चेक कर लीजिएगा कि हाँ इंटर वाली, जैसे यहाँ पर लिख लिया, यहाँ पर लिखा मैं दैट के बाद, तो यहाँ पे इंटर की का प्रेस करेंगे, जैसे यहाँ पे दैट है ना, दैट लिख चुका, फिर मुझे यहाँ पे लाना है, प्ले वाली लाइन पे आना, तो यहाँ पे इंटर क्लिक प्रेस करूँगा। जैसे मैं फिर यहाँ पे जैसे आवर तक पहुँचूँगा, फिर मुझे इधर आना है तो इंटर की प्रेस करूँगा कीबोर्ड में, ठीक है। और मुझे मान लीजिए मैं यहाँ इंपॉर्टेंट में कुछ गलत लिख दिया, तो कर्सर को ले जाकर माउस से कर्सर को ले जाकर यहाँ पे अपने इसमें एडिटिंग इसमें कर सकता हूँ, इसमें तो नहीं कर सकता, इसमें बस ऊपर नीचे कर सकता हूँ पैराग्राफ में, है ना। पैराग्राफ में हम कुछ नहीं कर सकते। और अब यहाँ पर आप कुछ लिखोगे नहीं तो यहाँ पर आपको नीला पीला नहीं बनेगा, आपको गलती भी नहीं पता चलेगा कि मैं क्या गलत लिख दिया हूँ, नहीं तो आप तुरंत जान जाओगे कि अरे ये तो लाल बन गया है, इसमें गलत, तो इस ऐसा वहाँ पर नहीं होगा इंटरफेस, बस ऐसा बनाया जाता है, ठीक है। तो आप गलती भी सुधार सकते हो उसमें। और रेलवे की टाइपिंग में एक खासियत होती है, अगर रेलवे में आप जो भी लिख दिए वो लिख दिए, दोबारा उसमें गलती नहीं कर पाओगे सही, ठीक है। ये चीज़ हो गया। फिर उसके बाद आपका सबमिट हो जाता है, वहाँ पे वो लोग सबमिट अपने आप कर देंगे, ये चीज़ होगा। 35 और 32 की स्पीड रहेगी तो आप CHSL टाइपिंग आराम से निकाल लोगे। CGL की 15 मिनट की रहती है, CGL में 10 मिनट का मिलता है, 5 मिनट के लिए ट्रायल मिलता है। वहाँ पे ट्रायल हमेशा मिलेगा, चाहे एग्जाम लैब में आपको ट्रायल पहले दे दिया जाएगा कि आप ट्रायल कर लीजिए एक बार। तो ट्रायल करने में आप अपना पूरा फिंगर मत प्रेस करने लगे कि आप टाइपिंग नहीं, केवल 1-2 बार प्रेस करके देख लीजिएगा कीबोर्ड सही चल रहा है कि नहीं, ठीक है। आप पहले अपनी उंगली को थका देंगे तो फिर बाद में क्या मेन वाली टाइपिंग कब करेंगे, तो ये चीज़ हो जाएगा। मेन वाली टाइपिंग के लिए अपना उंगली को बढ़िया से करके रखे रहिएगा, तो मतलब थकाना मत, ये चीज़ होगा। अब चलिए आपको दिखाता हूँ टाइपिंग वो वाली कैसे मैं किया था, फाइल में भी दिखा रहा हूँ दोस्तों। फाइल कहाँ है, फाइल, हाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो, अभी दिखाऊंगा, यहाँ पे देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, जैसे मैंने यहाँ पे टाइप किया था, हाँ अब आप यहाँ पे देख सकते हो, रुकिए भाई, यार इसकी ब्राइटनेस बहुत बेकार है। यहाँ मैंने टाइप किया था ना, तो यहाँ पे मेरा देखिए कीवर्ड्स था, की स्टोक था 1158 की स्टोक था, मैं समझ लिया फेल था इसमें। और फिर मेरा 85 करेक्ट वर्ड था, मतलब वर्ड मेरा करेक्ट था 85, सोच लीजिए मैं 100 के आसपास पहुंचा था। और 118 वर्ड गलत था, मतलब कि मैं 200 के करीब पहुंचा था, 200 शब्दों के करीब पहुंचा था, और मेरी स्पीड थी 12 की स्पीड थी, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ऐसा मिल सकता है। और फिर दोस्तों देखिए वीडियो में थोड़ा धुंधला दिखाई दे रहा होगा,
ठीक ना। यहाँ पर देखिए इसी तरह कीबोर्ड, यही चीज़ कीबोर्ड माउस उसमें खोला था कंप्यूटर में, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो चीज़ें वहाँ पे माउस से भी आप यहाँ पर देख रहे हो ना, यहाँ जो चीज़ें हैं इसको आप स्क्रॉल करने के लिए माउस का प्रयोग करोगे, या नहीं कि इस माउस से स्क्रॉल बार वाला बटन उसको प्रेस करोगे, नहीं होगा। पैराग्राफ को ऊपर नीचे करने के लिए माउस का प्रयोग करना ही पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हो ना, माउस का प्रयोग कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर नीचे ये कंप्यूटर है, ठीक ना। तो इस आप जहाँ लिखने वाला रहेगा उसमें नहीं, उसमें बस एडिटिंग कर सकते हो, मतलब कुछ गलत लिखा रहेगा तो उसमें जाकर सही कर सकते हो। लेकिन पैराग्राफ ऊपर नीचे करने के लिए माउस का प्रयोग करेंगे हम, माउस की तीर का प्रयोग, ठीक ना। तो वहाँ पे माउस भी एक्टिव रहेगा और आपका कीबोर्ड तो पूरा एक्टिव रहेगा। देख रहे हैं आप CHSL टाइपिंग, ठीक। ये चीज़ें ऐसे हो जाएंगी। और फिर दोस्तों और दिखा रहा हूँ एक वीडियो, ये चीज़ हो गया। उसके बाद से ठीक ना, तो चीज़ें यहाँ पर जितनी है उतना मैं बता दिया, क्या क्या वहाँ पर ज़रूरत लगेगा। तो पहले भाई यही करना चाहिए हमें। और देखिए दोस्तों उसके बाद से ये चीज़ें होगा। टाइपिंग उतना ज़्यादा वो मत उदास मत हो जाएगा कि मैं फेल हो जाऊँगा, मैं ऐसा हो जाऊँगा। शुरुआत में होता है, मैं तो यार बहुत दिन बाद छोड़ा था, मैं उतना सब मान लीजिए कि कर लिया था, ठीक है दोस्तों। तो यही सब बातें हैं। ज़्यादा वो हमें वो लेकर नहीं होना है कि भाई ये चीज़ हो जाएगा, सही हो जाएगा, बस आप कर लीजिएगा उसको उतना, ठीक ना। यही वीडियो में बताता था, वीडियो में बताने में मकसद ये था कि पैराग्राफ में मतलब माउस से ऊपर नीचे कर सकते हैं आप। और फिर जो लिखा रहेगा उसमें गलती का कोई मतलब वो नहीं रहेगा कि आप सही कर दिए तो उसमें आपका रॉन्ग मतलब मान लिया जाएगा, गलती मान लिया जाएगा कि आपने गलती में काउंट किया जाएगा। नहीं, एक्यूरेसी 90-92 रहेगी तो सही रहेगा। और की स्ट्रोक बता दिया 1750 से ज़्यादा रहना चाहिए तभी माना जाएगा। 1500 रहेगा तो नहीं चल पाएगा। आप 1500 रहेगा तो आपकी स्पीड ही कम हो जाएगी, ठीक है। 250-200 वर्ड के करीब शब्द रहेंगे उसमें। अब उसमें कितना लेटर आप प्रेस कर सकते हो, यही बहुत बड़ी। और जो भी प्रेस करिएगा सोचिएगा कि मेरा गलत बहुत कम से कम, जितना कम गलत पास होने की चांस बहुत ज़्यादा, जितना ज़्यादा गलत पास होने की संभावना बहुत कम। ये चीज़ें हो भी जाती हैं। आप 200 वर्ड लिख दिए, 50 वर्ड गलत कर दिए तो 150 वर्ड बस सही लिखे हो। और 150 वर्ड में कितना की स्ट्रोक मार दोगे, ये भी चीज़ है ना। की स्ट्रोक बहुत ज़रूरी है, ठीक ना। वीडियो में ही बताना था दोस्तों। और आप लोग एक बार टाइपिंग टेस्ट देने से पहले आप लोग कंप्यूटर में टाइपिंग टेस्ट जरूर करके जाएँ। मोबाइल में भी कर सकते हैं, इंटरफेस वही रहेगा, बस थोड़ा कंप्यूटर में एक बार कर लेंगे ना तो मन वो रहेगा कि मैं एग्ज़ाम में किया हूँ। बस यही बताना था। इसी तरह एकदम सीरियल का भी रहेगा। फिर उसके बाद आपको जैसे लैब में बुलाया जाएगा, बुलाने के बाद बैठे रहेंगे तो आप पेपर देने के बाद 3 मिनट ट्रायल होने के बाद फिर 10 मिनट की टाइपिंग होगी। फिर टाइपिंग होने के बाद 3 मिनट बाद 5 मिनट बाद आपको बायोमेट्रिक करा के फिर लैब से बाहर कर दिया जाएगा, पेपर ख़त्म हो जाएगा आपका। आपके वहाँ पे शायद रिजल्ट नहीं दिखाता है कि आप कितना स्पीड से किए हो, कितना स्पीड से नहीं किए हो, कितना रॉन्ग है। लास्ट में शायद दिखाता है, नहीं शायद ये रिजल्ट के बाद आएगा, जब आपका रिजल्ट आएगा मेंस का तब उसमें दिखाएगा कि आपने इतना स्पीड से किया था, ठीक है। वीडियो को रख रहा हूँ और कोई क्वेरी होगी तो कर दीजिएगा। इस समय टाइपिंग आप अपने घर पे कर सकते हो। अगर मान लीजिए अभी 10-15 दिन बाकी है तो आप पैराग्राफ प्रैक्टिस कर सकते हो इसी तरह ऑनलाइन मोबाइल में, ठीक ना। अब वीडियो को समाप्त कर रहा हूँ। हैव अ नाइस डे।